ओहो ये देखिए दोस्तों, यह डंपर उसके अंदर भर रहा है घास। इस घास को हमको यहाँ से ले जाकर बहुत दूर गिर खाना है। चलो जल्दी से चलते हैं। ओह नो, ये क्या गड्ढे में गिर गया हमारा डंपर और घास भी गिर गया। ये तो बहुत गलत हुआ। नो चलो जल्दी से जेसीबी लाते हैं। ये रही जेसीबी। चलो जल्दी से, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इसको ले जाकर इसको जल्दी से उठाएंगे और फिर घास भर देंगे इसमें। चलो अब जल्दी से इसको उठाने की कोशिश करते हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओ यस, उठ गया है। ओ नो यस यस। ओ नो, ये तो फिर से गिर गया। ये तो फिर गिर गया। इसको उठाना बहुत ही मुश्किल हो चुका है। चलो अब फिर से कोशिश करते हैं, देखते हैं क्या पता उठ जाए। ओ यस, अब की बार उठ गया है। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया। ये घास चलो इसमें भर देते हैं सारा, यहाँ से भी भर देते हैं। और चलो अब इसको लेकर चलते हैं। और फाइनली दोस्तों हम आ चुके हैं और सारा जल्दी से घास यहाँ पर डाल लेते हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और देखो सारा घास नीचे हमने डाल दिया है। और देखते हैं यहाँ पर क्या है। सबसे पहले ओहो, यहाँ पर जेसीबी है। चलो इस जेसीबी को भी अपने साथ ले लेंगे हम, क्योंकि इससे मिट्टी भरेंगे हम उस गड्ढे में गिरेगी जिसमें हमारा ट्रक गिर गया था, पलट गया था। तो जल्दी से चलते हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो दोस्तों आ चुके हैं हम यहाँ पर। जल्दी से इसको हम तार देंगे और ये डंपर हमारा, चलो इसको भी यहाँ पर रख देंगे। और अब जल्दी से मिट्टी भरते हैं जेसीबी से। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इसको डंपर को पूरा भर देंगे मिट्टी से। और चलो भर चुका है। और अब इसको लेकर चलते हैं और गड्ढे में घेर देंगे यहाँ पर हम इसको। सबसे पहले चलो चलते हैं। अब जल्दी से मिट्टी हम गड्ढे में डाल लेंगे ताकि ये गड्ढा भर जाए और फिर यहाँ को कोई भी आए तो दिक्कत ना हो कुछ भी। चलो जल्दी से हमने ये देखिए हमने मिट्टी घेर दिया। वाह, और देखो बिल्कुल एकदम बढ़िया हो चुका है। चलो इसको एक साथ कर देते हैं। देखो ये गड्ढे में हमने मिट्टी घेर दिया। ये रहा हमारा डंपर। अब डंपर को हम जल्दी से आकर लेकर चलते हैं और वहाँ पर खड़ा कर देंगे। चलो जहाँ पर हमारे और भी बहुत सारे खिलौने हैं और इसको भी कर देंगे। चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों और मिलते हैं अगली वीडियो में। वाह।